अच्छा शेफ, मैं सोच रही थी कि आउट ऑफ अ थ्री कोर्स मील व्हाट वुड बी योर फेवरेट पार्ट? प्रीति, आई थिंक एनी गुड मील कैन नॉट एंड विदाउट डेजर्ट. वेल यू नो व्हाट, डेजर्ट तो मेरा भी फेवरेट पार्ट है और मैंने अब तक डेजर्ट चखा ही नहीं आपके हाथों से. आज मैं डेजर्ट बना के ही रहूंगा. वेरी नाइस, फर्स्ट डिश आई विल मेक विल बी अ डेजर्ट. व्हाई डोंट वी स्टार्ट विद अ शाही टुकड़ा? Awesome, sounds good. Well, on that note, welcome to Almarai Flavors of Ramadan, powered by Sadia. तो शेफ, हमारी ये शाही मीठी शुरुआत हम कैसे करें? प्रीति, वैसे तो शाही टुकड़ा एक ब्रेड बेस्ड स्वीट डिश है. हाँ. But I've been thinking of coming up with a new innovation for our viewers, so I'm going to try something new here. Interesting. Let's just see how it comes out. I'm sure it'll be good. So what we'll do is we'll take a packet of cream. Okay. We'll put it in a hot pan. Okay. Why hot pan? Because I want to reduce this cream. Right. Okay. I want to reduce it substantially. So, aap ek pack of cooking cream. That's right. Garam tawe mein. That's right. About 500 ml. And I'm going to take sugar. Uh-huh. And this is according to your taste. ठीक है. Okay. अब हम इसमें केसर डालेंगे, saffron. Okay. ये भी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं. देखिए कैसे उसका रंग कलर चेंज हो गया है. In fact, fragrance भी अभी ऑलरेडी आ रही है. Absolutely. I think this is about it. What we're going to do now is हम इसको रख देते हैं साइड में. Okay. और हम इसको ठंडा होने देंगे. ठीक है. ठीक है. What I already have is the same thing which is already cool. Okay. Very nice. Now, this is a brioche bread. Brioche bread. Yeah, it's a brioche bread. You get it available in the market. So I'm going to take probably a piece this thick. Yes. All the way towards the end. So we're going to use this piece and I'm going to not use the sides as I want my dessert to be extremely soft. I've removed all the four sides. Okay. And now I'm going to cut it into roughly the same size. Roughly. And iske baad ghee. Your favorite. Okay. So I'm going to apply some ghee onto this bread. Okay. You could apply it on all four sides as well. Okay. I'm just going to put it on two. Two sides. Okay. And now I'll take some sugar. And I dip my bread in sugar. Again, my sugar is nicely coated on both sides. Right. I think the pan is very hot now and I just put my bread in there. Okay? Okay. You can already hear the crackling exactly, of the sugar. So, my bread is now done on both sides. I'm just going to glaze my plate first. Okay. Okay. Just so that I give a nice fancy design to it. I'm going to take the bread, place it smack in the middle. I think I'm going to use some ice cream on this. Okay. So let me get some. That's interesting. मैंने काफी शाही टुकड़े खाए लेकिन आइसक्रीम के साथ आज तक नहीं खाया. Well, मैं भी सोच रहा हूँ, देखते हैं कैसा आता है. एक स्कूपर लेते हैं. ओके. कोई भी फ्लेवर की आइसक्रीम यूज कर लें या यू रेकमेंड अ पर्टिकुलर फ्लेवर? वेल, आई थिंक अ केसर पिस्ता इज अ गुड ऑप्शन. बट व्हाट आई एम यूजिंग राइट नाउ इज द कुल्फी आइसक्रीम. द कुल्फी आइसक्रीम. ओके. I think I'm going to use a biscotti on this. All right. Now these are pista biscottis. Uh-huh. Again, you can get them available readily in the market. All right. Really depends on how you want to put it. I would want to put two pieces out there. And then I have some raisins, some pistachios, which I'm going to sprinkle on and around my shahi tukra.
finally, maybe I can garnish it with some sugar. Well, I don't think that looks too bad. एक गरम तवे में डालिए पूरा पैकेट क्रीम और उसमें डालिए थोड़ी सी चीनी और केसर. उसे तब तक हिलाइए जब तक कि उसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी ना हो जाए. फिर एक ब्रियोश ब्रेड लेकर उसके किनारे को कट कर दीजिए और उसके दो टुकड़े कर दीजिए. फिर ब्रेड के दोनों तरफ लगाएं थोड़ा सा घी और उसे चीनी में डिप कर दीजिए. तवे पर ब्रेड को थोड़ा सेकिए, फिर प्लेटिंग कीजिए. थोड़ी सी क्रीम के मिक्सचर के साथ प्लेट को ग्लेज कीजिए और उस पर डालिए सेकी हुई ब्रेड और ऊपर डालिए दो आइसक्रीम के स्कूप्स. गार्निश कीजिए बिस्कॉटी और पिस्ता के साथ. You know, मैंने कई शाही टुकड़े देखे हैं, लेकिन ऐसा शाही टुकड़ा मैंने आज तक नहीं देखा. It looks superb. Very tempting, Chef Amit. I think I absolutely love it. Well, shahi tukra indeed it is in Chef Amit and Pepper Mill style. आप भी try कीजिए. हम मिलते हैं एक छोटी सी break के बाद with our next recipe on flavors of Ramadan. Flavors of Ramadan powered by Sadia. Well, Chef, मीठी शुरुआत तो शाही टुकड़े से बहुत ही अच्छी हो गई, लेकिन मैं तो हूँ यार पक्की सरदारनी और चिकन चिकन के बगैर हमारी बात नहीं बनती, तो चिकन हो जाए. आपने मेरे मुंह की बात छीन ली. मैं अगला डिश आपको चिकन विंग्स बनाना सिखा रहा हूँ. Oh, yum. और वो भी अमृतसरी चिकन विंग्स. Awesome. Okay. तो ये है चिकन विंग्स फ्रोजन, बट मेरे पास ऑलरेडी थॉ रखा हुआ है. Okay. तो हम उसको यूज करते हैं. ठीक है. तो ये है हमारा चिकन विंग्स. तो इसको अब हम मैरिनेट करेंगे. ओके. तो सबसे पहले इसमें हम थोड़ा जिंजर गार्लिक पेस्ट डालते हैं. और सिर्फ थोड़ा. हाँ, इसमें हम सॉल्ट डालेंगे आपके स्वाद अनुसार. जी, सॉल्ट और रेड चिली पाउडर. और फिर इसको हम मिक्स कर लेते हैं. ओके. इसको अब हम साइड में रख देते हैं. ठीक है, बाद में यूज करेंगे. तो अब हम इसका बैटर बनाएंगे. ओके. जिसमें हम यूज करेंगे बेसन. हाँ. सॉल्ट, रेड चिली पाउडर कलौंजी. ओके. यानी कि अनियन सीड्स, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा कसूरी मेथी. ओके. और छोटा सा पिंच और मस्टर्ड ऑयल. तो ऑलरेडी आई थिंक इसमें काफी आई वुड से पंजाबी इंग्रेडिएंट्स भी पड़ रहे हैं. मस्टर्ड ऑयल राइट देयर, सरसों का तेल. आपके मुंह में पानी आ रहा है बहुत ज्यादा. और पानी दीजिए. दैट्स इट. अब हमारा ये बैटर भी बनके तैयार है. अब हम इसकी चटनी बनाएंगे. ओके. इसके लिए जो चटनी है, हम पुदीने की चटनी बनाएंगे. उसके लिए हम लेंगे पुदीना. अब हम लेंगे धनिया. ओके. रफली द सेम क्वांटिटी. ऑलराइट. हरी मिर्च. अब हम इसमें डालेंगे सिर्फ एक क्लोव गार्लिक, पील गार्लिक. ठीक है. स्लाइसेस ऑफ जिंजर. नाउ दिस कैन बी विद द स्किन, डजंट मैटर. राइट.
We'll put some ice, couple of cubes of ice. Sure. Now, why we put the ice? ये जो है आपका धनिया पुदीना इसको काला करने से बचाता है. Okay. Okay. अगर आप ice नहीं डालेंगे तो आपका धनिया और पुदीना जो है वो काला पड़ जाता है. Okay. ठीक है. और अब हम इसको blend करेंगे. पर इसको हम देखते हैं. ओके. अब हम डालेंगे इसमें दही. ओके. अब हम फिर से इसको मिक्स करेंगे. ओके. So now we have our chutney ready as well. Okay. अब हम इसको जो है fry करेंगे. हम अपना batter इस तरफ ले लेते हैं. Okay. और एक एक piece करके हम इसको batter में dip करते हैं. और फिर अच्छे से coating होने के बाद आप इसको तेल में छोड़ दीजिए. अब ये हमारा चिकन जो है ये पक चुका है. ओके. एकदम क्रिस्पी हो चुका है ये. तो हम इसको निकाल सकते हैं. अब हम इस प्लेटर पे हम सर्व कर रहे हैं. आप देखेंगे इस पे कोई बाउंड्री नहीं है, कोई बॉर्डर नहीं है. तो मैं इस पे चिकन डालूंगा तो वो तो फिसल जाएगा जी. तो मैं क्या करूंगा इस पे एक एक बेस लगा दूंगा. एक चटनी का बेस मैंने इस पे लगा दिया है. मोर लाइक हमारे अमृतसरी चिकन विंग्स के खेतों की लेयर फील दे दी हमने उसको. एग्जैक्टली. अगेन फाइनली हम इस पे थोड़ा चाट मसाला. एक कटोरी में लीजिए चिकन विंग्स, सॉल्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट, रेड चिली पाउडर और उसे अच्छी तरह से मिलाइए. बैटर के लिए लीजिए थोड़ा सा बेसन, नमक, लाल मिर्च का पाउडर, कलौंजी, कसूरी मेथी और सरसों का तेल. उसे अच्छी तरह से मिलाइए और मिलाने के बाद डालिए थोड़ा सा पानी. चटनी के लिए लीजिए पुदीने के पत्ते, धनिया, हरी मिर्च, एक लहसुन का टुकड़ा, पतला कटा हुआ अदरक और डालिए थोड़े से बर्फ के टुकड़े. इसे ब्लेंड कीजिए. थोड़ा ब्लेंड हो जाए तो उसमें डालिए थोड़ा सा दही और उसे फिर अच्छी तरह मिलाइए. अब चिकन विंग्स को बेसन के बैटर में डालिए और उसे डीप फ्राई कीजिए. चिकन विंग्स तलने के बाद उसे चटनी के साथ सर्व करें. तो जब तक मैं इसको ट्राई करती हूँ आप लीजिए एक छोटा सा ब्रेक. हम वापस आएंगे एक और रेसिपी के साथ ऑन अलमराय फ्लेवर्स ऑफ रमदान पावर्ड बाय सादिया. रमदान पावर्ड बाय सादिया. शेफ अमित, हमने तो आज बहुत कुछ खा लिया, मीठे से शुरुआत एंड देन माय फेवरेट अमृतसरी चिकन विंग्स. अब यू नो कुछ रोटी, राइस, पराठे, कुछ उसकी बात हो जाए. यू नो मैंने काफी जगह पराठे खाए हैं, नान खाए, रोटियां खाई हैं, लेकिन जो घर की रोटी या घर का पराठा होता है ना वो टेस्ट कहीं भी नहीं आता. बस क्या, इतनी शिकायतें. आज हम आपको यही बनाना सिखाते हैं. Really? सबसे बढ़िया पराठे, घर जैसा टेस्ट, उससे बढ़िया पक्का. बिल्कुल. Well, let's try.
चलिए अब हम चिकन कीमा पराठा बनाना सिखाएंगे इनको भी और आपको भी. ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक पैन में हम थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा घी लेंगे. ओके ओके, थोड़ा सा घी लिया हमने और बहुत थोड़ा सा ऑयल. अब हम उसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, पूरा हम इसको ब्राउन नहीं करेंगे. ओके, थोड़ा इसको ट्रांसलूसेंट होने देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे गार्लिक. ओके, सम चॉप्ड गार्लिक. यस, और अब थोड़ा बारीक कटा हुआ जिंजर. ओके, तो ये थोड़ा सा आपने ग्रीन चिली डाला. अब हम डालेंगे उसमें अपना चिकन. दैट्स मिंस्ड चिकन. एब्सोल्युटली. ये हमारा चिकन थोड़ा सा पकना बाकी है, हम इसमें अब अपने मसाले डाल सकते हैं. पिंच ऑफ जीरा पाउडर, रेड चिली स्वाद अनुसार. छोड़ दीजिए, वो कुछ नहीं होगा उसको. ओके, चिकन में अभी खूब पानी है. ठीक है, थोड़ा हल्दी. ऑलराइट, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी नमक. एक बार फिर थोड़ा सा नमक हम एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि ये एक स्टफिंग है. चिकन कीमा जो है ये बनके पूरा तैयार है. राइट, अब हम इसके लिए आटा गूंदेंगे. ठीक है, और इसमें थोड़ा सा नमक डाल. ओके ओके, पानी दीजिए, डालिए बीचों बीच. ओके, अब ये बेसिक बाइंडिंग आ गई है लेकिन इसमें अभी सॉफ्टनेस नहीं है जी, इसलिए हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे. लाइए, बहुत ज्यादा नहीं लेना चाहता मैं. डालिए डालिए, बस इसकी मालिश करना बहुत जरूरी है. देखिए, मेरे बर्तन में कुछ आटा बचा नहीं है, ना ये ज्यादा स्टिकी है. परफेक्ट, एब्सोल्युटली परफेक्ट. अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे. थोड़ा सा आप इसमें ऑयल डाल दीजिए, थोड़ा सा बस. सही, हमारा ये डो बनके अब बिल्कुल तैयार है. ओके, और एक पेड़ा तोड़ लेते हैं. चपाती से थोड़ा सा बड़ा इसका पेड़ा होगा, पेड़ा रहेगा. ठीक है, थोड़ा सा इसमें हम सूखा फ्लावर लगाएंगे जैसे मैं अपनी नॉर्मल रोटी बनाते हैं वैसे. ठीक है, लेकिन ये हम स्टफिंग करेंगे अभी इसको. ओके, तो हम इसको ऐसे हाथ से ऐसे फैलाएंगे और उसके बाद हम इसमें अपना ये प्रिपेयर्ड चिकन स्टफिंग डालेंगे. चिकन स्टफिंग भी आप अपने वांट के हिसाब से डाल सकते हैं. ओके, अपनी मर्जी के हिसाब से डाल सकते हैं. कम डालना चाहें, ज़्यादा डालना चाहें. इसको हम रोल आउट कर लेते हैं. इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर रहेगा इसलिए इसको आप थोड़ा सा सूखे आटे के साथ डैप कर लें. बहुत ज़्यादा आटा ना लगाएं. आप चाहें तो इसका
मॉइस्चर जो है हाथ से निचोड़ के निकाल भी सकते हैं, लेकिन काफी फ्लेवर्स जो है वो मॉइस्चर के अंदर होंगे, वो आप लूज आउट कर जाएंगे। हमारा कीमा पराठा हम रोल कर चुके हैं, एक्स्ट्रा जो फ्लावर है सूखा मैंने निकाल दिया है और अब हम इसको पकाएंगे। अब हम इसको पलटेंगे तो हम बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा सरफेस पे घी लगाएंगे और फिर हम इसको पलट देंगे। और अब हम ये पराठे सर्व करेंगे। और लीजिए मैडम, ये आपका चिकन कीमा पराठा बनके तैयार है। एक पैन में घी और तेल के साथ डालिए कटे हुए प्याज, लहसुन, अदरक, कटी हुई मिर्च और मिंस्ड चिकन। थोड़ा गर्म होने के बाद उसमें डालिए जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और नमक और उसे अच्छी तरह से मिला दीजिए। अब आटे को गूंदिए। गूंदने के बाद उसका एक पेड़ा लीजिए और उसमें डालिए कीमे की स्टफिंग। अब उसे बेलिए। बेलने के बाद उसे सेकिए और आपका कीमा पराठा तैयार। शेफ ने तो हमारे साथ आज बहुत ही बेहतरीन रेसिपीज शेयर की हैं। शेफ थैंक यू सो मच। प्लेजर इज ऑल माइन। आप मुझे बहुत खुशी है कि आपने और हमारे व्यूअर्स ने मुझे ये मौका दिया कि मैं यहाँ पर आके ये छोटी छोटी रेसिपीज आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। वेल द ऑनर इज आवर्स। शेफ ने तो आज बेहतरीन रेसिपीज हम सबके साथ शेयर की हैं। आप भी इन रेसिपीज को प्यार से घर पे बनाइए, प्यार से अपनी फैमिली के साथ खाइए और रमदान के इस महीने में प्यार बांटिए। हम आपसे फिर से मुलाकात करेंगे विद सम मोर इंटरेस्टिंग रेसिपीज विद मी प्रीति एंड शेफ अमित। अंटिल देन सी यू ऑन अलमराय फ्लेवर्स ऑफ रमदान पावर्ड बाय सादिया। It's a K Company production.